स्वागत आप सभी का आज एक और न्यू वीडियो में। भी है शाम का टाइम यानी कि दोपहर ही हो रही है, लेकिन अभी शाम होने वाली थोड़ी देर में। और अभी मैं जा रहा हूँ हमारे ट्रैक्टर को देखने के लिए, क्योंकि यार गाइस वो काफ़ी दिनों से अंदर रखा हुआ है, तो चलते हैं उसको देखने के लिए। गाइस फाइनली मैं आ चुका हूँ अंदर, और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे खड़ा हुआ है हमारा ट्रैक्टर, जिसकी आप कंडीशन देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा बेकार हो रखी है। समझना कि ये ट्रैक्टर चलता नहीं है, काफ़ी अच्छा चलता है और हमारा काम भी यही करता है, हमें इसे यूज़ में लेते। लेकिन ये काफ़ी दिनों से यहाँ रखा हुआ है, क्योंकि अभी काम तो आता नहीं, तो ये अभी धूल मिट्टी में खराब हो रहा है, तो जल्दी इसकी वॉशिंग भी भयंकर तरीके से धूल जमी हुई है, इसके ऊपर हाथ में भी लग गई। शाम का टाइम तो अभी हम इसको धो नहीं सकते, तो कल मैं करने वाला हूँ इसकी वॉशिंग, जो कि आप नेक्स्ट वीडियो में देख लेना।